أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. محترم حضرات، ابھی جو آیت آپ کے سامنے تلاوت کی گئی یہ سورہ نحل کی ایک آیت ہے، جس سورت کی تلاوت آج ہم نے تراویح میں کی ہے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ جو کوئی نیک عمل کرے اس حال میں کہ وہ مومن ہو، اس حال میں کہ وہ مومن ہو، خواہ مرد ہو یا عورت، ہم اس کو خوشگوار زندگی عطا کرتے ہیں. پاکیزہ زندگی یعنی خوشگوار زندگی ہم اس کو عطا کرتے ہیں، اور ان لوگوں کے اعمال کا بدلہ ہم ان کو ضرور عطا کریں گے. یہ آیت جس کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ایمان کے ساتھ نیک عمل کرنے والے بندوں کے لیے، چاہے مرد ہو یا عورت ہو، ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ وعدہ کیا ہے کہ ہم ان کو خوشگوار زندگی عطا کریں گے، حیات طیبہ عطا کریں گے. اب سوال یہ ہے کہ حیات طیبہ کا کیا مطلب ہے، خوشگوار زندگی کا کیا مطلب ہے، خوشگوار زندگی سے کیا مراد ہے؟ کیا خوشگوار زندگی کا مطلب یہ ہے کہ انسان ایمان لائے گا، نیک عمل کرے گا تو اس کی زندگی میں کوئی پریشانی نہیں آئے گی، اس کی زندگی میں کوئی مصیبت نہیں آئے گی، اس کی زندگی میں خوشیاں ہی خوشیاں ہوں گی، اس کی زندگی میں کبھی تکلیف نہیں ہوگی؟ کیا یہ مطلب مراد ہے؟ تو یہ مطلب مراد نہیں ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کا ایک قانون ہے جس کو ہم قانون آزمائش یا قانون ابتلا کے نام سے جانتے ہیں. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو آزماتا ہے مختلف طریقوں سے، مختلف پریشانیوں سے اللہ تعالیٰ آزماتا ہے. اور یہ آزمائش جو ہے یہ آدمی کے ایمان کے حساب سے ہوتی ہے. جو آدمی اپنے ایمان میں جس قدر مضبوط ہوتا ہے اسی قدر اس کی زندگی میں پریشانیاں آتی ہیں، اسی قدر اس کی زندگی میں آزمائشیں ہوتی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جس میں آپ نے فرمایا، اشد الناس بلاء الانبیاء ثم الامثل فالامثل، کہ لوگوں میں سب سے سخت آزمائش جن کو ہوتی ہے وہ انبیاء ہیں. انبیاء کو سب سے سخت آزمائش اللہ تعالی دیتا ہے. پھر اس کے بعد ثم الامثل فالامثل، جو آدمی جتنا ایمان والا ہوگا، جو آدمی جتنا نیک ہوگا اتنی ہی زیادہ اس کی زندگی میں آزمائشیں ہوں گی. تو انبیاء کو اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ آزماتا ہے اس لیے کہ ان کا ایمان مضبوط ہوتا ہے. اور انبیاء کے بعد عام لوگوں میں جس کا ایمان جتنا مضبوط ہوگا اسی کے مطابق اس کی آزمائش ہوگی. تو حیات طیبہ کا جو وعدہ اس آیت کے اندر کیا گیا اس کا مطلب یا اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ انسان کی زندگی میں آزمائشیں، تکلیفیں، پریشانیاں اور مصیبتیں نہیں آئیں گی. آزمائشیں آئیں گی،
तकालीफ आएंगी, मुसीबतें आएंगी, उसके बावजूद अल्लाह ताला का वादा है कि हम उसको खुशगवार जिंदगी अता करेंगे। तो अब इस खुशगवार जिंदगी का क्या मतलब है? मुफस्सिरीन ने इस पर बहस की है, मुफस्सिरीन ने इसका माना बताने की कोशिश की है। तो एक कौल जो मुफस्सिरीन का है इसके अंदर कि हयात तय्यबा से क्या मुराद है, तो अल्लाह तबारक व तआला ईमान और नेक अमल करने वाले लोगों को रिज़्क़े हलाल अता करता है, पाकीज़ा रोज़े अता करता है, हलाल रोज़े से उनको बचा लेता है, हलाल कमाई से उनको दूर रखता है, हराम कमाई से उनको दूर रखता है, हराम कमाई और हराम कमाई के मौके से उनको दूर रखता है, हलाल कमाई अल्लाह ताला ईमान और नेक अमल के साथ रहने वाले बंदों को अता करता है। तो खुशगवार जिंदगी का मतलब क्या है? अल्लाह तबारक व तआला इंसान को हलाल रोजी अता करता है, और ये हलाल रोजी बहुत बड़ी नियामत है। इंसान इस जिंदगी के अंदर हलाल रोजी कमाए, हराम से अपने आप को बचाए, उसके पेट में हराम का लुकमा ना जाए, ये बहुत बड़ी नियामत है, अल्लाह ताला का बहुत बड़ा एहसान है ये। तो पहला कौल ये है कि रिस्क़े हलाल अल्लाह ताला इंसान को अता करता है, ये हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कौल है। इस सिलसिले में दूसरा कौल ये है कि हयात तय्यबा से मुराद ये है कि अल्लाह ताला इंसान को कनाअत अता करता है। कनाअत का मतलब क्या है? कनाअत का मतलब है इंसान के पास जितना है, जो कुछ है, उसे में इंसान राज़ी हो जाता है। अल्लाह ने इंसान को जितना दिया है, पैसा दौलत, उसमें इंसान राजी हो जाता है, ज़्यादा की ख्वाहिश या ज़्यादा की तमन्ना नहीं करता, इसको कनाअत कहते हैं। तो हयात तय्यबा का जो वादा किया गया उसका मतलब यह है कि अल्लाह तबारक व तआला इंसान को कनाअत की दौलत से नवाजता है, कनाअत अता करता है। और ये कनाअत भी बहुत बड़ी चीज़ है, कनाअत भी बहुत बड़ी चीज़ है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस के अंदर बताया कि जिस इंसान को कनाअत हासिल हो जाती है ऐसा इंसान कामयाब है। कामयाबी के जो औसाफ या कामयाबी की जो बुनियादें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताईं उनके अंदर कनाअत भी एक है। आपने फरमाया قد أفلح من أسلم ورزق كفافا وقنعه الله بما آتاه। ऐसा शख्स कामयाब हो गया जिसकी ज़िंदगी में इस्लाम है, जो इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारता है, उसकी ज़िंदगी में इस्लाम है। दूसरी चीज़ आपने बताई वो रुज़िक़ा कफ़ाफ़न, जिसको उसकी ज़रूरत के बक़दर अल्लाह ताला ने रोज़ी दी है, उसकी जितनी ज़रूरत है उतनी रोज़ी उतना रिस्क अल्लाह ताला ने दिया है, दूसरों का मोहताज उसको नहीं बनाया, वो रुज़िक़ा कफ़ाफ़न। तीसरी चीज़ आपने बताई وَقَنَّعَهُ اللَّهُ بِمَا آتَاهُ, अल्लाह ताला ने जो कुछ उसको दे रखा है उसी पर अल्लाह ताला उसे कनाअत करने की तौफीक देता है। जो कुछ अल्लाह ने उसे दिया है उस पर कनाअत की तौफीक अल्लाह ताला उसको बख्शता है। जो ये तीन चीज़ें जिस आदमी को हासिल हो जाएं, इस्लाम की ज़िंदगी और उसकी ज़रूरियात के मुताबिक रोज़ी, रुपया पैसा, और जो कुछ अल्लाह ने उसे दिया है उसके ऊपर राजी हो जाना, उसके ऊपर कनाअत कर लेना, ज़्यादा की हिर्स, ज़्यादा की तमन्ना नहीं करना, जितनी चादर है उतना पैर फैलाना, चादर से ज़्यादा पैर नहीं फैलाना, इसको कनाअत कहते हैं। तो जिस आदमी को कनाअत हासिल होती है वो मुराद है। एक तीसरा कौल यह है कि हयात तय्यबा से मुराद इसके अंदर यह है कि अल्लाह तबारक व तआला इंसान को ईमान की तौफीक देता है और अमल सालेह की तौफीक देता है, इताअत और फरमाबरदारी की तौफीक देता है। ये तीन अक़वाल हैं, इसके अलावा भी कुछ अक़वाल मुफस्सिरीन ने बयान किए हैं। अल्लामा इब्ने जरीर तबरी रहमतुल्लाह अलैह ने मुफस्सिरीन के अक़वाल जिक्र करने के बाद, अहले इल्म के अक़वाल जिक्र करने के बाद जिस कौल को उन्होंने राजह करार दिया है वो ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ईमान और नेक अमल के साथ ज़िंदगी गुजारने वाले लोगों को कनाअत की ज़िंदगी अता करता है। ये जो कनाअत की बात कही गई यही मुराद है
हयात तय्यबा से, खुशगवार ज़िंदगी से मुराद कनाअत की ज़िंदगी है, यही मुराद है। इब्न जरीर रहमतुल्लाह अलैहि ने इस कौल को राजह करार दिया है। और ये जो वादा किया गया है हयात तय्यबा का, ये इसी दुनियावी ज़िंदगी में है, आखिरत का वादा नहीं है। इसलिए कि आखिरत के सिलसिले में अल्लाह ताला ने आगे बताया कि लोग जो नेक अमल करेंगे हम उसका बेहतर बदला ज़रूर अता करेंगे, ये आखिरत में होने वाला है। जो बदला अल्लाह ताला ने जो बदला अल्लाह ताला इंसान को देगा वो आखिरत में होगा। तो आखिरत का जिक्र अल्लाह ताला ने आगे किया है, इसलिए हयात तय्यबा का जो वादा इस आयत में किया गया है वो इसी दुनिया में होगा, आखिरत में नहीं। तो इंसान को जो है कनात के साथ अल्लाह तबारक व तआला से रजामंदी के साथ ज़िंदगी गुजारने की जो तौफीक मिलती है इंसान को, वही मुराद है हयात तय्यबा से। अब इस हयात तय्यबा को हासिल करने के लिए क्या करना चाहिए? हयात तय्यबा को जिसका वादा अल्लाह ताला ने किया है मोमिन बंदों से, अमल सालेह करने वाले बंदों से, इस हयात तय्यबा को हासिल करने के लिए इंसान को क्या करना चाहिए? कुछ असबाब हैं जिन असबाब को अपना कर इंसान अपनी ज़िंदगी को खुशगवार ज़िंदगी या हयात तय्यबा बना सकता है। सबसे पहला सबब ईमान और अमल सालेह, जिसका जिक्र इसी आयत में किया गया। अल्लाह ने फरमाया मन आमिल सालिहम मिन ज़करिन औ उन्सा वहुवा मुमिन, जो नेक अमल करता है ईमान के साथ, ऐसे लोगों को हम हयात तय्यबा या खुशगवार ज़िंदगी अता करते हैं। तो हर किसी से वादा नहीं किया गया, बल्कि जो आदमी ईमान और अमल सालेह के साथ ज़िंदगी गुजारता है ऐसे लोगों को यह वादा किया गया है। तो सबसे बुनियादी शर्त यह है कि इंसान ईमान और अमल सालेह के साथ ज़िंदगी गुजारे, ईमान भी हो और इंसान अमल सालेह नेकी करने की भी इंसान कोशिश करे। ऐसा नहीं कि सिर्फ इंसान ईमान ला ले और अमल के मैदान में पीछे रह जाए, उसकी ज़िंदगी में नमाज रोज़ा ना हो, उसकी ज़िंदगी में सदक़ा व खैरात ना हो, उसकी ज़िंदगी में दूसरी नेकियाँ ना हो, ऐसा नहीं है। बल्कि इंसान ईमान के साथ अमल की भी फिक्र करे। जो इंसान मोमिन होता है, हकीकी मोमिन, सच्चा मोमिन, पक्का मोमिन, तो ऐसा मोमिन ईमान के साथ अमल की भी फिक्र करता है, अमल के मैदान में भी आगे बढ़ने की कोशिश करता है। तो सबसे पहला सबब यह है कि इंसान ईमान और अमल सालेह को अपनी ज़िंदगी में लाने की कोशिश करे। दूसरा सबब जिसके ज़रिए से इंसान खुशगवार ज़िंदगी को हासिल कर सकता है वो अल्लाह ताला से रज़ामंदी, अल्लाह ताला से राज़ी होना। अल्लाह जिस हाल में भी रखे, इंसान अपने आप को अल्लाह ताला से राज़ी करना, इंसान की तकदीर जैसी भी हो, इंसान के हक़ में अल्लाह ताला ने जो भी लिखा हो, अल्लाह ताला के लिखे से अपने आप को राज़ी करना, इससे भी इंसान जो है अपनी ज़िंदगी को खुशगवार ज़िंदगी बना सकता है। हदीस में बताया गया कि जो आदमी कहता है रज़ी तो बिल्लाह रब्बा व बिल इस्लामी दीना, मैं अपने रब से राज़ी हूँ, रब होने की हैसियत से मैं अल्लाह ताला को अपना रब मानता हूँ, मैं उससे राज़ी हूँ। तो अल्लाह से जब इंसान राज़ी है तो उसके फ़ैसलों से भी इंसान राज़ी होना चाहिए। जब इंसान अल्लाह ताला के फ़ैसलों से राज़ी होता है तो कभी अपनी ज़िंदगी से मायूस नहीं होता, कभी अपनी ज़िंदगी से परेशान नहीं होता। तो अल्लाह ताला से रज़ामंदी इंसान इख्तियार करे, जिससे इंसान को हयात तय्यबा हासिल होती है। इंसान दुआ कर सकता है अल्लाह ताला से, मसाइल हों, परेशानियाँ हों, तो इंसान उन परेशानियों के हल के लिए अल्लाह ताला से दुआ कर सकता है। रज़ामंदी के साथ इंसान दुआ करे, दुआ और रज़ामंदी। उसके बाद तीसरा सबब जिसके ज़रिए से इंसान हयात तय्यबा को हासिल कर सकता है वो तवक्कुल अल्लाह, अल्लाह ताला की ज़ात पर भरोसा करना। इंसान का भरोसा, इंसान का एतमाद पूरे का पूरा अल्लाह ताला की ज़ात पर हो, दुनिया वालों पर नहीं। अल्लाह ताला की ज़ात पर जो इंसान भरोसा करता है ऐसे आदमी के लिए अल्लाह ताला काफ़ी हो जाता है। अल्लाह ने फरमाया وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, जो आदमी अल्लाह ताला के ऊपर तवक्कुल और भरोसा करता है
तो अल्लाह ताला उसके लिए काफिर हो जाता है, किसी और की जरूरत नहीं है, अल्लाह ताला उसके लिए काफी हो जाता है, अल्लाह ताला उसके तमाम मामलात के लिए काफी हो जाता है, अल्लाह ताला उसके सारे उमूर को संभालता है। तो जिस आदमी के लिए अल्लाह ताला काफी हो जाए उसको और क्या चाहिए। तवक्कुल से अल्लाह ताला इंसान के लिए काफी हो जाता है। और जब इंसान घर से निकलता है, घर से निकलता हुआ इंसान, तो उस वक्त एक दुआ सिखाई गई है। इंसान जब घर से निकलते वक्त ये दुआ करे, ये दुआ पढ़ के निकले, बिस्मिल्लाह तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, मैं अल्लाह ताला का नाम लेकर घर से निकलता हूँ, अल्लाह ताला की जात पर मैं भरोसा रखता हूँ, और नेकी करने की ताकत या गुनाहों से बचने की हिम्मत या अल्लाह ताला की तौफीक से तौफीक के बगैर मुझे नहीं मिलेगी। ये दुआ है, ये दुआ का मतलब है, जिसके अंदर तवक्कुल का जिक्र किया गया, बिस्मिल्लाह तवक्कल तो अल्लाह, मैं अल्लाह ताला की जात पर भरोसा करता हूँ। जो आदमी ये दुआ पढ़कर अपने घर से निकलता है, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, युकालु लहू, ऐसे आदमी से कहा जाता है, कुफीता व वकीता, अल्लाह ताला तेरे लिए काफी हो गया, अल्लाह ताला तेरे लिए काफी हो गया और तू बचा लिया गया, तेरे हिफाजत हो गई, तेरे हिफाजत कर ली गई, कुफीता व वकीता, तेरे लिए अल्लाह ताला काफी होगा और तेरी हिफाजत हो गई, वतनहा अन्हु शैतान, और ऐसे आदमी से शैतान दूर हो जाता है, ऐसे आदमी से शैतान अलग हो जाता है, शैतान दूर हो जाता है, शैतान के वसवसों से इंसान बच जाता है। तवक्कुल की बरकत, तवक्कुल की बरकत यह है कि इंसान शैतान से महफूज हो जाता है। और इसी सूरत में अल्लाह ताला ने यह भी बताया कि इन्नहु लैसा लहु सुल्तानुन अलल्लज़ीना आमनू वअला रब्बिहिम यतवक्कलून, कि जो लोग ईमान लाते हैं और अपने रब के ऊपर तवक्कुल और भरोसा करते हैं, ऐसे लोगों के ऊपर शैतान का गलबा और शैतान का तसल्लुत होने वाला नहीं है, शैतान ऐसे लोगों के ऊपर काबू नहीं पा सकता, शैतान का ऐसे लोगों के ऊपर तसल्लुत नहीं हो सकता। तो तवक्कुल की बरकत यह है कि अल्लाह ताला इंसान के लिए काफी हो जाता है और शैतान से अल्लाह ताला इंसान की हिफाजत कर लेता है, शैतान से महफूज हो जाता है। तो तवक्कुल की जिंदगी को अपनाना, अपनी जिंदगी में तवक्कुल पैदा करना, जिसके जरिए से इंसान हयात तय्यबा को हासिल कर सकता है। ये तीन असबाब हुए। ये चौथा सबब यह भी है कि इंसान हमेशा अल्लाह ताला को याद करने की आदत डाल ले, अल्लाह ताला का जिक्र, अल्लाह ताला की याद, अल्लाह को याद करता रहे इंसान। जिक्र के जो बहुत सारे दुआएं और बहुत सारा जिक्र के अल्फाज जो वारिद हैं, ये जिक्र इंसान करता रहे, अल्लाह ताला की तारीफ, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, वला इलाहा इल्लल्लाह, वल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, सुभान अल्लाहिल अज़ीम, सय्यदुल इस्तिग़फ़ार, ये तमाम जिक्र के जो कलिमात हैं, ये जिक्र इंसान करता रहे, अल्लाह ताला का जिक्र इंसान करे, अल्लाह ताला को याद करे, अल्लाह ताला की याद से इंसान की जिंदगी खुशगवार होती है, गैरुल्लाह को याद करने से नहीं, अल्लाह ताला को याद करना चाहिए। और ये जो जिक्र है इंसान की रूह के लिए गिज़ा है, इंसान के दिल की गिज़ा है, इंसान का बदन जिस तरीके से खाने पीने का मोहताज होता है, इंसान का बदन जिस तरीके से गिज़ा का मोहताज होता है, उसी तरीके से इंसान की रूह भी गिज़ा की मोहताज है। और रूह की गिज़ा क्या है? यही अल्लाह ताला का जिक्र है, अल्लाह ताला का जिक्र है। इसीलिए बताया गया कि जो आदमी जिक्र करता है, जो आदमी जिक्र नहीं करता है, इन दोनों लोगों की मिसाल जिंदा और मुर्दा जैसी है। जो आदमी जिक्र कर रहा है वो जिंदा है, जो आदमी जिक्र नहीं करता, अल्लाह की याद से गाफिल है, वो मुर्दा है।
मतलब यह है कि इस आदमी का दिल जिंदा है और इस आदमी का दिल मुर्दा है। तो जिक्र इंसान करे, अल्लाह ताला को याद करे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बताया गया कि काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यज़कुरुल्लाह फी कुल्ली अहयाइह, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर वक्त अल्लाह ताला को याद किया करते थे। अल्लाह ताला का जिक्र नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर वक्त किया करते थे। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी हमारे लिए नमूना है, इस आदत को भी अपनाएं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस सुन्नत को भी अपनाएं। जो आदमी जिक्र करता है ऐसे आदमी को खुशगवार जिंदगी हासिल होती है। अल्लाह ने फरमाया अल्लज़ीना आमनू व ततमइन्नु कुलूबुहुम बिज़िक्रिल्लाह अला बिज़िक्रिल्लाह ततमइन्नुल कुलूब। जो लोग ईमान लाते हैं, जो लोग ईमान वाले हैं, ऐसे लोगों के दिलों को तसल्ली हासिल होती है, इत्मीनान हासिल होता है अल्लाह ताला के जिक्र से। अल्लाह के जिक्र से उनके दिलों को इत्मीनान पहुंचता है, सुकून पहुंचता है। फिर आगे अल्लाह ने फरमाया अला बिज़िक्रिल्लाह ततमइन्नुल कुलूब, कि लोगों सुन लो कि दिलों की ग़िज़ा और दिलों की दिलों का सुकून, दिलों की राहत ये अल्लाह ताला के जिक्र होने तुमको मिलने वाली है। अल्लाह की याद होने इंसान के दिल को सुकून और चैन मिलने वाला है। जो दिल अल्लाह की याद से गाफिल है ऐसे दिल को कभी सुकून और चैन हासिल नहीं होता। ऐसे जिंदगी ऐसे आदमियों की जिंदगी में कभी चैन और सुकून नहीं आएगा। उसके पास रुपए पैसे की कमी नहीं होगी, उसके पास मालो दौलत की कमी नहीं होगी, उसके पास खजानों की कमी नहीं होगी। इन तमाम चीजों के बावजूद उसकी जिंदगी में सुकून चैन नहीं रहेगा। हम देख सकते हैं कि आज कितने बड़े बड़े मालदार जो दुनिया के अंदर हैं, जिनके पास दौलत की कमी नहीं है, जिनके पास रुपये पैसे की रेल पेल है, ये सब कुछ है, लेकिन इसके बावजूद उनकी जिंदगी में सुकून नहीं रहता। जिंदगी के सुकून के लिए परेशान रहते हैं वो। सबब क्या है? अल्लाह के जिक्र से गाफिल हैं, अल्लाह की याद से दूर हैं। तो इंसान की जिंदगी में कभी सुकून हासिल नहीं होगा। तो अल्लाह की याद करना ये भी हयात तय्यबा को हासिल करने का एक जरिया है। उसके बाद पांचवा जरिया हयात तय्यबा को हासिल करने का, लोगों के साथ एहसान का सुलूक करना, लोगों के साथ अच्छा मुआमला करना, अपने कौल से और अपने फेल से लोगों के साथ अच्छी बात की जाए, लोगों के साथ अच्छी गुफ्तगू की जाए। और जो काम कर रहे हैं हम, हमारे काम से भी लोगों को खुशी हासिल हो, हमारे काम से लोगों को परेशानी ना हो, हम अपने कौल और फेल से हम अपने काम से और हम अपनी बात से लोगों के साथ एहसान करें, एहसान का मामला करें। अल्लाह तबारक व तआला ने इसी सूरत के अंदर इरशाद फरमाया इन्नल्लाह यामुरु बिल अदल वल इहसान व ईता इज़िल कुर्बा, तीन बातों का हुक्म दिया गया। अल्लाह ताला तुम्हें हुक्म देता है अदल व इंसाफ का, एहसान का, व ईता इज़िल कुर्बा, और रिश्तेदारों को नवाजने का। रिश्तेदारों को अता करो, रिश्तेदारों को नवाजो, ये तीन बातों का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया। अहले इल्म ने लिखा है कि सारी नेकियां इन तीन चीजों के अंदर आ जाती हैं, अदल व इंसाफ और एहसान और रिश्तेदारों के साथ अच्छा सुलूक। ये तीन बातें जो बताई गई हैं ये सारे नेकियों की जड़ हैं, सारी नेकियां इसके अंदर आ गई। और हजरत कतारा ने कहा कि दौरे जाहिलियत के अंदर नेकी और अच्छाई की जो भी चीज थी इस्लाम के अंदर उसको बाकी रखा गया। दौरे जाहिलियत में जिन जिन चीजों को नेकी समझा जाता था, अच्छाई समझा जाता था, इस्लाम के अंदर उसको बाकी रखा गया। और दौरे जाहिलियत के अंदर जो भी गलत बातें थी, जो भी गलत चीजें थी, इस्लाम के आने के बाद उससे मना किया गया। एहसान, लोगों के साथ एहसान करो, लोगों के साथ एहसान का मामला करो, इससे जिंदगी में खुशगवार जिंदगी इंसान को हासिल होती है। अल्लाह ने फरमाया للذين احسنوا في هذه الدنيا حسنه, जो लोग इस दुनिया के अंदर
जो लोग एहसान करते हैं, जो लोग एहसान का मामला करते हैं लोगों के साथ, तो इस दुनिया के अंदर ही उनके लिए भलाई है। अल्लाह ताला इसे दुनिया के अंदर हमको भलाई अता करता है। लिल्लज़ीना अहसनू फी हाज़िही दुनिया हसना वलदारुल आखिरति खैर, और आखिरत का जो घर है, आखिरत का जो ठिकाना है, वो और भी बेहतर होगा। तो एहसान किया जाए, लोगों के साथ एहसान का मामला किया जाए, जिससे इंसान को खुशगवार जिंदगी हासिल होती है। पांचवा सबब हुआ। छठा सबब, इंसान जिंदगी गुजारते हुए अपने से मालो दौलत में जो लोग कम हैं उनको देखे। मालो दौलत में जो अपने से ऊंचे हैं, अपने से ज्यादा हैं, ऐसे लोगों को इंसान ना देखे। अपने से जो कमतर है ऐसे लोगों को देखे। इससे इंसान के अंदर शुक्रगुजारी का जज्बा पैदा होता है और इंसान अपनी जिंदगी से राजी होता है। अगर अपने से ऊंचे लोगों को देखेगा मालो दौलत के अंदर, अपने से हल्के लोगों को देखेगा मालो दौलत के अंदर, तो इंसान शुक्रगुजारी के जज्बे से भी दूर हो जाएगा और अपनी जिंदगी इंसान को बेकार जिंदगी लगेगी। इसलिए हदीस के अंदर तालीम दी गई कि जो तुमसे कमतर है ऐसे लोगों को देखो, माल में दौलत में तुमसे कम जो है ऐसे लोगों को देखो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुस्लिम की रिवायत है, उन्ज़ुरू इला मन असफल मिनकुम वला तन्ज़ुरू मन हुवा फौकुम। जो दुनियावी असबाब के अंदर, दुनियावी ऐशो आराम के अंदर जो तुमसे कम है, जो तुमसे नीचे है, ऐसे लोगों को देखो, और जो तुमसे ऊंचा है ऐसे लोगों को ना देखो। यह हुक्म क्यों दिया गया? अल्लाह के नबी ने आगे फरमाया, फहुवा अजदरु अल्ला तज़दरु नियमतल्लाहि अलैकुम। ये सिफत, ये आदत इस बात के लायक है कि तुम अल्लाह ताला की नियमतों को हकीर ना जानो। ये सिफत अगर तुम अपने अंदर पैदा करोगे तो अल्लाह ताला की नियमतों को कभी हकीर नहीं जानोगे। जो नियमतें अल्लाह ताला ने तुम पर की हैं, ये नियमतें कभी तुम्हें छोटी नहीं नजर आएंगी, कभी कमतर नजर नहीं आएंगी। अल्लाह जिस हालत में वो तुम्हें रखेगा, तुम अल्लाह ताला के शुक्रगुजार बनोगे और अल्लाह ताला की नियमतें तुम्हें अच्छी लगेंगी। तो अपने से इंसान कमतर लोगों को देखे, अपने से ऊंचे लोगों को ना देखे। ये कुछ असबाब हैं जिन असबाब को अपना कर इंसान हयात तय्यबा या खुशगवार जिंदगी अपनी जिंदगी को बना सकता है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम लोगों को इन असबाब को अपनाने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमें अल्लाह ताला का शुक्रगुजार बंदा बनने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह की नाशुक्री से, नाफरमानी से अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए। आमीन। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।